रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को अपने मिडिल ऑर्डर की मजबूती पर भरोसा करना चाहिए, खासकर दिनेश कार्तिक पर, क्योंकि एमसीए में राजस्थान के खिलाफ उन्होंने जीत दिलाने में टीम की मदद की थी। मंगलवार को टीम के क्रिकेट संचालन के निर्देशक माइक हेजन ने स्वीकार किया कि टीम में बैटिंग ऑर्डर के मुद्दे को तुरंत हल करने की जरूरत है। आरसीबी टीम आईपीएल 2022 में अपने अच्छे प्रदर्शन के बावजूद अब तक कमजोर दिखाई दे रही है। विराट कोहली और अंजुम रावत अपने खराब फॉर्म में चल रहे हैं, जो शीर्ष क्रम में बल्लेबाजी के लिए आते हैं। हमने खेल में उतरने के लिए संघर्ष किया। हम रन पर जोर दे रहे थे, लेकिन शॉट लगाने में विफल रहे। हैदराबाद ने उन परिस्थितियों में अच्छी गेंदबाजी की। हमने उनका मुकाबला करने के लिए काफ़ी संघर्ष किया। उन्होंने आगे कहा कि जब आप 3 शुरुआती विकेट खो देते हैं तो आप हमेशा अपने तरीके से वापस लड़ने की कोशिश करते हैं। हम पहले ही कई बार ऐसा कर चुके हैं, लेकिन एसआरएच के खिलाफ नहीं कर पाए। हमने जो कुछ भी योजनाएं बनाई वह काम नहीं आई। आईएनएस रिपोर्ट।